हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम यू ऑल फॉर ऑनलाइन क्लासेस। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट शुक्र धातु एंड शुक्र वास्तुष्टि एंड इट्स डिसीज। इट इज फोर्थ टॉपिक ऑफ योर पार्ट टू सिलेबस का चिकित्सा। फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो अबाउट शुक्र। शुक्र इज द टर्मिनल टिश्यू एलिमेंट ऑफ द बॉडी एंड सार ऑफ ऑल धातुस। It is responsible for all systemic body activity, including metabolic functions, so its term is Shukra. Second term is Rajas, part of which comes out of the body at the time of sexual act. And third term is Bij, performs specific function of reproduction. These three broad terms we can describe Shukra Dhatu. Shukra Dhatu is terminal tissue of all dhatus, so it is merged for life and decrease in its quality as well as quantity, may result into various ailments. With the Shukra Dhatu, word Shukra is derived from Dhatu Shuk, means run, movement, meaning of Shukra. Word Shukra means bright, clear and pure. But respect to medicine is stated that Shuk Majjate, means its product out from Majja Dhatu. Shukra is derived from the root Shuk Shuk. It means a thing belong to a man which brings out conception when deposited in the womb of a woman during sexual intercourse, and is the product of four proto elements, Vayu, Agni, Aap and Prithvi, with all six rasas. Synonym of Shukra Dhatu described in classics, but we can classify in two, three manner. First one is indicating its formation, like Dhatu Sneh. Sari Dhatu ka Sar Shukra hai, isliye Dhatu Sneh. Majja Samudbhav, derived from Mero, Majja Dhatu. Majja Ras, essence of Mero, Majja Dhatu ka essence. Representing semen, Retas, ejaculated part. Rup Dravya, ejaculated part of Shukra. Anand Samudbhav, born out of sexual pleasure. Representing sperm, synonym Bij, sperm, Pusam, fertility factor, and Viryam, potency. So these are the synonym of Shukra. Shuddha Shukra Karma. Acharyas described clearly that Shukra Karma is garbhotpadan, fertilization, prahas, excitement, orgasm, dhairya, psychophysiological daring, pretty, affection toward opposite sex, sexual urges, chavan to secret, and bal, psychophysical energy to strength. Shuddha Shukra Lakshan described in our classes like phatikapam dravam singdam madram madugandhicha shukram ichchanti kai chitu telik chodra nibham tatha. These are the main characteristic features of Shukra. In our classics, other acharyas also described Madhugandhi, Tail Nibham, Chaudra Nibham, Ghrit Nibham, etc. clearly mentioned in classics. Characteristic of semen. Characteristic of semen mentioned in like white is grey, odor chestnut flower, liquefaction time 5 to 25 minutes, volume 1.5 to 2.5 cc. Now we discuss on Shukra Dosa. One quotation in class is like Yatha Bijam Matha Kalam Krumi Gita Agni Dusitam Navirohitam Sandustam Tatha Shukram Sarinam. This is the reason behind the Shukra Dosa. जैसे कि एज सीड इज अनेबल टू जर्मिनेट आफ्टर विशेषण बाय सीजन चेंजेस कंटेमिनेटेड वाटर इंसेक्ट फायर शुक्र धातु इज ऑल्सो अफेक्टेड बाय दोसास एंड अनेबल टू परफॉर्म इट्स नॉर्मल फंक्शन लाइक गर्भोत्पादन तो निदान ऑफ शुक्र दोसा इन क्लासिक्स देर इज निदान डिस्क्राइब्ड इन चरक चिकित्सा शासन 30 चैप्टर we can classify into nidanas like ahar, vihar and manas and anya, mani miscellaneous. Ahar, ruksha tikta kasai ati lavan amla ushna sevan.
can affect the Sukra Dhatu. We have Ativyaya, Ativyayam, Akaleva Api Yoni, Va Maithun, Vegdharan and Kshat. These also handle the normal function of Sukra and is create Sukra Dosa. Manas, Chinta, Sokadi, Vibram, Sastukshalagni, Vibram, Bhai, Krodh, Sok, Chinta, Bhidra, Dipt, Dhatunam, Santurusha. These all causative factors affect the Sukra and Vishet the Sukra and Sukra Dosa is created. Type of Sukra Dosa mentioned in our classics. First of all, we talk about Chakra Samhita. Fenil Tanu Ruksha Vivarna Puti Bichilo, Ani Dhatu Pasmasrusham Ausadi. These are the eight Sukra Dosas. इसमें से जो फैनिल तनु और रुक्ष तीन है वो वात दूषित हैं, विवर्ण पुति है पित्त दूषित हैं, पिछिल औषधि है कफ दूषित हैं और अन्य धातु संश्लेष को हम संधिपाद से ले सकते हैं। सिम्टम्स में देखें तो वात दूषित है उसमें कृच्छेण वाल्प बहुत मुश्किल से और अल्प प्रमाण में शुक्र प्रवृत्त होता है। पित्त दूषित शुक्र है सनीलम अथवा पित्तमूषणम नीलवर्ण पीतवर्ण हॉट एंड पुतिगंधी इन कैरेक्टर। कफ दूषित होकर है वो बद्ध मार्गम दुभत्य पिछिल अति पिछिल होता है और मार्ग अवरोध हो जाता है, इजेकुलेशन ठीक से नहीं हो पाता है। कृच्छेण याति ग्रंथि मसादी औषधि मेनली वात दूषित वात की वजह से ही दूषित होता है, एसोसिएटेड कफ होता है और बहुत मुश्किल से और ग्रंथित अवस्था में इजेक्ट होता है। अन्य धातु संश्लिष्ट उसके मेन रीजन ये है कि स्त्रीणाम अत्यर्थ गमनम एक्सेसिव कोइटल एक्टिविटी एनी टाइप ऑफ इंजरी क्षत तो शुक्र प्रवृत्त होते जंतु प्राण रुधिरान्वित तो ब्लड मिक्स युक्त सीमेन डिस्चार्ज होता है। नाउ कमिंग टू ट्रीटमेंट वात दूषित शुक्र के लिए मेनली निर्वनुवासन बस्ती का उल्लेख आचार्य ने किया है। पीत दूषित शुक्र के लिए अभ्यामली के रसायन जो रसायन पाद में अभ्यामली के रसायन पाद में जो योग दिए हैं च्यवनप्राश एक्सेट्रा अभया अम्लक और हरितकी के जो योग दिए हैं वो सारे यूजफुल हैं। पिछिल मानी कफ दूषित शुक्र उसमें पिपली रसायन लोह रसायन त्रिफला रसायन भल्लातक रसायन आदि जो रसायन योग दिए हैं वो कफ दूषित शुक्र के लिए शुक्र दोष के लिए बेनिफिशियरी हैं। अन्य धातु एवं औषधि के लिए यथा दोष यथा धातु चिकित्सा ट्रीटमेंट बोली है मानी सिंटोमेटिक ट्रीटमेंट करनी है। वैसे ही सुश्रुत में एक टाइप ऑफ शुक्र दोष दिए है उसमें वात पित्त श्लेष्म कुणुपगंधि ग्रंथि पुति पुई क्षीण और मूत्रपुरिष गंधि एट दोष दिए है। उसमें दोष विशेष में वात वात्य का कारण होता है पित्त और वात के सारे जो लक्षण हैं उसमें होते हैं। पित्त के कारण है वो पित्तान्वित होता है, श्लेष्म के कारण है वो श्लेष्मित होता है। तीनों की ट्रीटमेंट स्नेहन स्वेदादि प्रयोग करने हैं, क्रिया विशेष अभिमी करने उत्तर बस्ती है और सर्पीपान बोला है मानी स्नेहन स्वेदन अकॉर्डिंग टू वात पित्त कफ ट्रीटमेंट उत्तर बस्ती और सर्पीपान वात पित्त कफ तीनों साथीय हैं शुक्र दोष। कुणुपगंधि मेनली रक्त धातु दुष्टि की वजह से रक्त दोष दुष्टि की वजह से है और मात्रा में अल्प सुकृष्टा होता है। उसकी ट्रीटमेंट के लिए मेनली घात धात की पुष्प खदीर दाड़िम साधित घृत का पान बोला है। ग्रंथि इट इज ड्यू टू वाट कफ दोसा सटी सिद्ध पलाशयुक्त भस्मयुक्त सर्पी पान करना चाहिए। पुतिपुई इट इज ड्यू टू पीत कफ दोसा परुष वटादि गण परुष्कादि और वटादि गण जो सुश्रुत दिए हैं उससे साधित घृत का प्रयोग इसमें बोला है। क्षीण शुक्र वात और पित्त दोष विशेषण की वजह से होता है।
उसमें स्वयोनि वर्धन द्रव्यों का प्रयोग मेनली बोला है, मैंने जिस चीज से शुक्र बढ़ाया जाए उस चीज का प्रयोग करना चाहिए। ये चारों जो कोणबंधी ग्रंथि पुतिपुई और क्षीण है वो कृशाद्य है। मूत्रपृष्ठ ग्रंथि सन्निपात हो जाए उसमें चित्रक उसीर और हिंगु साधित सिद्ध घृत का पान करने को बोला है और ये असाध्य माना है। शुक्रदोष कॉमन ट्रीटमेंट्स स्निग्धम वांतम विरिक्तम च निरुढ़ मनवासितम योज्येत शुक्रदोषातम सम्यक उत्तरवसितम। मीन्स के स्नेहन स्वेदन अकॉर्डिंग टू दोष होल पंचकर्म वोमन विरेचन उसके बाद निर्वरण वासन और उत्तरवस्ति टोटली पंचकर्म शुक्रदोषों के ट्रीटमेंट में बोला गया है। इसके अलावा आचार्य ने बोला है कि वाचिकर्ण योगों का प्रयोग रक्तपित्त हर चीज के समय रक्तपित्त चैप्टर में जो भी योग दिए हैं और सारे योग का यूज कर सकते हैं। ड्रग यूज इन योनि व्यापद ऑल्सो यूजफुल इन शुक्र दो स्टेटमेंट यूज ऑफ जीवनीय घृह चौन प्रास शिलाजित इट्स गुड फॉर रेतो दो स्टेटमेंट शुक्र दोष प्रमेहास्तु व्यान पान प्रकोप जहाँ ऐसा सुसु निदान स्थान में बोला गया है कि व्यान और अपायन वायु के प्रकोप के कारण शुक्र और प्रमेह होते हैं तो इसकी बेस्ट ट्रीटमेंट बस्ती दी गई है। तो बस्ती इज़ वेरी यूजफुल इन द ट्रीटमेंट। कॉमन ट्रीटमेंट कुछ कही गई है जैसे कि क्षीणेन्द्रिय चनराक्रशास्त बस्ती प्रशस्त परमत्वित्व माने जो क्षीण इंद्रिय गए सिद्धि स्थान में ये बोला गया है तो बस्ती उसके लिए प्रशस्त है। डिस्ट्रॉइड इन चरक सिद्धि स्थान दैट बस्ती ट्रीटमेंट इज मोस्ट अप्रोप्रिएट फॉर क्षीणेन्द्रिय पेशेंट। Also, while described in the Virechan Yoga, Acharya clearly quoted that Virechan treatment used to treat the Yoni Retro Dosa. Kashyap also mentioned the Virechan is best for Shukra Dosa. Mentioned in a Gun of Nirubasti in the Siddhisthan, Charak described that Shukra Bala Prada. Nirubasti ki jo Gun diye hai, usme Shukra Bala Prada bola hai Nirubasti ko. तो वी कैन ऑल्सो एडमिश्र द निरुपस्थी आस्थापन इज ऑल्सो इंडिकेटेड इन ट्रीटमेंट ऑफ रेतो क्षय दोसा एंड शुक्र संग दोसा। इट इज क्लियरली डिस्क्राइब्ड बाय आचार्य इन चरक सिद्धि स्थान। थैंक यू।